आप देख सकते हैं इस वक्त हमारे पीछे एक तरफ तो सूरज निकल रहा है और दूसरी तरफ तेज़ बारिश शुरू हो चुकी है और हमें कठिनाई हो रही है फ़ोटो करने में क्योंकि हमारा कैमरा भीग रहा है। इसको बचाने की वजह से हमने अपनी छतरी का इस्तेमाल करा है और हम देखिए नीचे काफ़ी सारे मोर हैं, हम उनका फ़ोटो करने नीचे जाने वाले हैं। अभी थोड़ा बारिश का थोड़ा इंतज़ार करते हैं, थोड़ा रुके, उसके बाद हम पीछे उतरने की जद्दोजहद करेंगे और हम आगे से निकलते हैं। देखिए काफ़ी ढेर सारे मोर रहेंगे। अब जाकिर साहब से कहना चाहूँगा, जाकिर साहब इधर बनाए सरफराज दोनों मोर हैं बहुत सारे। मगर ये सबसे अच्छा नज़ारा, सबसे अच्छा मुझे ये लग रहा है कि एक तरफ सूरज है, दूसरी तरफ पानी का, ऊपर से बारिश पड़ रही है और सामने से सूरज की किरणें मेरे ऊपर पड़ रही हैं। सबसे अनोखा नज़ारा मुझे ये